हेलो दोस्तों, आप देख सकते हो कि हम आज इस हेलीकॉप्टर के द्वारा पाकिस्तान पर हमला करने वाले हैं, क्योंकि जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों ने हमारे देश के 28 लोगों को मारा था। और फिर आज हम पाकिस्तान की तरफ जाने वाले हैं, तो हमने पाकिस्तान की तरफ चल दिया है, देख सकते हो आप। और पाकिस्तान को वालों एक को भी नहीं छोड़ेंगे, देख सकते हो आप। तो हम पाकिस्तान पर आ चुके हैं और यहाँ पर हम हेलीकॉप्टर को उतार दिया है और यहाँ पर हमला चालू कर दिया है, देख सकते हो। एक भी यहाँ पर आतंकवादी को नहीं छोड़ूंगा और सारों को मार कर ही